Hey, hi guys, good morning and welcome to the awesome session of current affairs of science and technology, environment and ecology and geography mapping. Let's crack UPSC CSE with India's largest learning platform, that is Unacademy. Let me know, am I audible and visible to everybody? Let's crack UPSC CSE. देखिए Unacademy पे आपको अलग अलग benefits मिलते हैं. The first and most important benefit of Unacademy is that you will get daily live classes which are very very crucial for your pre as well as for your mains preparation guys. We are providing you structured courses on the plus as well as we are providing you structured courses on the iconic. So guys, please don't miss these structured courses. But while going on the S plus as well as iconic, it is very important you use SKUS code because this code will give you 10% discount on iconic as well as plus subscription. Then guys, guys please tell me, am I audible and visible? Jaldi bataiye. Then I am conducting live test every day at 8 AM in the morning and every day at 4 PM in the evening on Unacademy Learning App, and these live tests and mock tests are free of cost, so you should attend both these live tests and mock tests live if you want to crack 21 prelims. Everything that is happening on Unacademy is in recorded format, so you will get unlimited access to each and everything. For that you need to download the Unacademy Learning App from the Google Play Store and from the App Store. Once you go on the Unacademy Learning App, this is my Unacademy profile. Please follow me on Unacademy. And yes, don't forget to dedicate your hats to me on Unacademy platform. This is my Telegram channel, guys. Please subscribe to this Telegram channel because when you subscribe to this Telegram channel, you get no access to the notes of my classes. मेरी जो भी क्लास में मैं PDF notes upload कर रहा हूँ, इन सारे PDF notes आपको क्या मिल जाते हैं? फ्री में ये पीडीएफ नोट्स मिल जाते हैं. सर क्या ये यूपीएससी पीईटी के लिए भी पढ़ सकते हैं? अंजलि बिबान, यस इट विल बी यूजफुल फॉर यूपीएससी पीईटीएफओ आल्सो, क्योंकि यूपीएससी पीईटीएफओ में मैंने सुना है कि मेरे बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं राइट सेशन में से. दीज आर इंडियाज टॉप एजुकेटर्स हु विल हेल्प यू टू क्रैक यूपीएससी सीएसई एग्जामिनेशन गाइस. आई एम ऑलरेडी वन ऑफ देम. थैंक यू टू यू. Then on Unacademy, we are providing you comprehensive syllabus coverage. So here you can see different subjects, different topics that are covered under Unacademy platform. When you are going on Plus, guys, you will get live class, test series, unlimited practice and structured schedule. So these are the four benefits of Plus. While going on the Plus, these are the different plans from 1 month to 36 months. So in this case, if you use SKUS code, this will give you 10% discount on this Unacademy subscription. Morning Anupam and Saurav. After that, when you are going on iconic guys, all the benefits of Plus will be there. Uske saath saath you will get extra personal coach, daily mains question and answer practice, study planner and a personalized feedback. These are the three plans of iconic that are available, and all these three plans are available at discounted prices with the help of 10% discount of iconic. Sir ji, maine aapki previous videos dekhi hai and you like them, right Anjali? So aap yahan pe if you have time na, you can attend this class, or otherwise UPSC EPFO ke liye aapne preferably na meri 8 AM ki Unacademy Learning App pe jo live test hoti hai wo attend karni hai, 4 PM pe Unacademy Learning App pe jo live test hoti hai wo attend karni hai, और वेंसडे थर्सडे फ्राइडे को मैं एक 9:45 AM को इम्पल्स नाम का क्लास लेता हूँ 3 दिन से, एक एक घंटे का, वो अटेंड कीजिए. दैट विल बी मोर यूजफुल. हाँ आप ये कंटिन्यू कर सकती हो, करंट अफेयर रिलेटेड है. ओके श्रद्धा भाटी, वेरी गुड मॉर्निंग. आदित्य जय कुमार, गुड मॉर्निंग आदित्य. वाओ ग्रेट अंजलि, आई एम वेरी हैप्पी टू सी यू लाइव इन माई क्लास. गुड मॉर्निंग रवंती. ओके चलिए आइकॉनिक का क्लियर हुआ. SKUS कोड बिल्कुल नहीं भूलना है. जब आप ऑप्शनल के प्लान लेते हो तो दीज आर द डिफरेंट प्लान्स ऑफ ऑप्शनल दैट आर अवेलेबल. यहाँ पे भी SKUS कोड आपको क्या करता है, 10% डिस्काउंट दिला देता है. ओके नहीं पूछते हैं, बिल्कुल पूछते हैं मधु. जब आप यूपीएससी सीएससी का एक ये कॉम्बो हमने इंट्रोड्यूस किया, मतलब आपको जीएस का सब्सक्रिप्शन अलग और यूपीएससी प्लस का सब्सक्रिप्शन अलग, ऐसे करने की जरूरत नहीं है. गुड मॉर्निंग कीर्ति. यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, इन दोनों को एक साथ लेकर आओ. तो हमने ये 3 प्लान अवेलेबल किए, इसे हम कॉम्बो प्लान कहते हैं. इसमें भी SKUS कोड आपको क्या करता है, 10% डिस्काउंट देता है. और अगर आप UPSCGS प्लस ले रहे हो और ऑप्शनल भी प्लस ले रहे हो तो ये फिर ये 3 प्लान है जिसमें अगेन SKUS कोड क्या करता है, आपको 10% डिस्काउंट देता है. 21 के लिए 11 जनवरी से ये 6 बैचेस लॉन्च की है. 22 के लिए 11 जनवरी से अगेन ये 6 बैचेस लॉन्च की है. और 23 के लिए भी 11 जनवरी से हमने ये 3 बैचेस लॉन्च किए, एंड मेनी मोर बैचेस आर ऑन द वे.
11 जनवरी से हमने ये एनसीईआरटी की बैचेस लॉन्च किए। ऑल दीज बैचेस आर अवेलेबल ऑन दी प्लस, तो आपको इनको अगर एक्सेस करना है तो यू शुड बी ऑन द प्लस और आइकॉनिक, और वहां जाने के लिए आपको एक कोड जरूरी होता है और वो कोड है SKUS। गुड मॉर्निंग रिद्धि, वेरी गुड मॉर्निंग। ओके गाइज, इफ यू आर प्लानिंग टू बी ऑन द आइकॉनिक गाइज, गो देयर एज सून एज पॉसिबल बिकॉज वी आर प्लानिंग टू हाइक द प्राइस ऑफ आइकॉनिक। तो आइकॉनिक की प्राइस हाइक होने से पहले आप आइकॉनिक पे चले जाइए। Everyone will attend my morning 8 AM live test every day at Earn Unacademy Learning app. Okay? Happy Lohri to everyone, guys. Happy Lohri. Tamanna Chaudhary, good morning. Yaad rakhiye, everyone will attend my sharp 8 AM live test every day on Unacademy Learning app. Aur is test ka agar aapko notification chahiye, link chahiye, so that is available on my Telegram channel. This is the link of my Telegram channel. इसे आप subscribe करोगे तो मेरी class की सारी notifications आपको मिलना start हो जाएगी. Clear? So I guess that's it for here. Now we can start with our actual topic of current affairs of science, tech, environment, eco and geography mapping. We already discussed mycorrhiza, endomycorrhiza हुआ, ectomycorrhiza हुआ, herbicular mycorrhiza हुआ, benefits of mycorrhizal biotechnology हमने देख ली है. उसके बाद फिर आपने जो है अर्बिस्कुलर, ये सब कुछ हो गया हमारा ये माइकोराइजा वाला पार्ट। अब हम जा रहे हैं, ये इरिकॉइड माइकोराइजा भी हमने देख लिया, इरिकेसी फैमिली में मिलता है। उसके बाद हमने ये भी देख लिया व्हाट इज प्लासिबो एंड ऑल, राइट, नमस्ते अनिल, प्लासिबो एंड ऑल ये भी देख लिया। देन हमने शायद पूसा डिकम्पोजर कंप्लीट किया था क्या कल, हमने पूसा डिकम्पोजर कंप्लीट किया था कल या नहीं बताइए एक बार जरा हमें गाइस, पूसा डिकम्पोजर कर लिया हमने बताइए जल्दी गाइस। ओके, कर लिया है, पूसा डिकम्पोजर भी कंप्लीट। अब हम जाते हैं नेक्स्ट न्यूज पे, उसमें हम NAAQI वगैरह सब किया था। ओके, ये काला आजार भी शायद हमने कल कर लिया था। सर जी लाइव टेस्ट होता है वो करंट अफेयर से रिलेटेड ही होता है। हाँ अंजलि, बिल्कुल करंट अफेयर से रिलेटेड होता है 8 AM का। ये काला आजार भी हमने कर लिया। अच्छा, ये काला आजार वाला जो पार्ट है ना, मैं आपको कुछ उसके बारे में पूछना चाहता हूँ, आप लोग मुझे बताओ ये, देन वी विल गो अहेड। मुझे बताइए काला आजार, और इसी को हम कहते हैं विसरल लेशमेनियासिस, इसी को हम क्या कहते हैं विसरल लेशमेनियासिस। तो मुझे ये बताइए कि जो काला आजार या विसरल लेशमेनियासिस है, इट इज कॉज्ड बाय अ बैक्टीरिया, अ वायरस और अ पैरासाइट। ये पहला क्वेश्चन है आपके लिए। दूसरा क्वेश्चन है आपको काला आजार के रिलेटेड कि दिस काला आजार इज एंडेमिक, इट इज स्प्रेड बाय विच, इज इट अ वेक्टर बॉर्न डिसीज, इज इट अ वेक्टर बॉर्न डिसीज, काला आजार वेक्टर बॉर्न डिसीज है क्या? तो यस, आंसर इज यस। ये कौन सा वेक्टर स्प्रेड करता है काला आजार, ये डिसीज कौन सा वेक्टर? यस आई नो सौरभ, आई नो। तमन्ना चौधरी, क्लास के एंड तक रुकिए, मैं बता दूंगा, मैंने क्लास के स्टार्ट में बता दिया है टेलीग्राम चैनल, आप सर्च कर सकती हो t.me/sachin_kadam1। ये मेरा टेलीग्राम चैनल, आप सर्च कर सकती हो। ओके तमन्ना, यस वेक्टर है सैंड फ्लाई एंड इट इज कॉज्ड बाय पैरासाइट। काला आजार इज कॉज्ड बाय अ पैरासाइट, और इस पैरासाइट को स्प्रेड करने का काम एक वेक्टर करते हैं जिसका नाम है सैंड फ्लाई। और एक बात बताइए, इंडिया के कौन से स्टेट्स में काला आजार इज एंडेमिक डिसीज, इन विच इंडियन स्टेट्स काला आजार इज एंडेमिक डिसीज? तो गाइस इसका आंसर है यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल एंड झारखंड। इन स्टेट्स में आपको काला आजार कैसा मिलेगा? एंडेमिक टू दिस स्टेट्स मिलेगा। चलिए आगे चलते हैं, देन मुझे बताइए अब तक कितनी मास एक्सटिंक्शन हो चुकी है, टोटल नंबर ऑफ मास एक्सटिंक्शंस दैट हैपेंड टिल डेट। वेरी गुड रमनदीप, वेरी गुड, टोटल नंबर ऑफ मास एक्सटिंक्शंस बताइए गाइस। यस गाइस, क्विकली हाँ बोलिए बोलिए। सिक्स्थ इज ऑन गोइंग, टोटल अब तक पांच हो चुकी है। तो मुझे बताइए, लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, डायनासोर्स एक्सटिंक्ट कौन से मास एक्सटिंक्शन में हुए? डायनासोर्स वेंट एक्सटिंक्ट इन विच मास एक्सटिंक्शन? यस होलोसीन वाला चल रहा है, कौन से मास एक्सटिंक्शन में ये एक्सटिंक्ट हो गए? गुड मॉर्निंग निप्सा, फिफ्थ मास एक्सटिंक्शन में ये क्या हो गए? एक्सटिंक्ट हो गए, फिफ्थ मास एक्सटिंक्शन में।
तो इसी से रिलेटेड ये न्यूज है थी हमारी। हेलो राधिका मोरे, वेरी गुड राधिका। राधिका, यू व्हाई डोंट यू अटेंड माय क्लास ऑन अनअकैडमी लर्निंग ऐप शार्प ATM को। मेरा अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे एक मॉक टेस्ट लाइव टेस्ट होता है जो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। प्लीज राधिका, उस क्लास में आप रोज आओगी। उसी तरह आज आप शाम, अब इस क्लास के बाद ना नेक्स्ट क्लास मेरा 4 बजे है, वो भी अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे है और वो मॉक टेस्ट है। ये मॉक टेस्ट और लाइव टेस्ट आप क्या करोगे, लाइव अटेंड करोगे। इन दोनों को आपको लाइव अटेंड करना है अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे। ये दोनों फ्री है, ठीक है राधिका। और अदर स्टूडेंट जिनको पता नहीं वो सब याद रखिए, सबको लाइव क्लास अटेंड करना है मेरा ATM और 4PM का, ठीक है। 5th में वो चला गया था, उसके बाद मुझे बताइए, ठीक है। ये हमने बहुत बार कर लिया है, बहुत बार हुआ ये हमारा। तो मुझे बताइए, बाबू आलिया अल्बा, इट इज अ टाइप ऑफ डायनासोर। बाबू आलिया अल्बा क्या है, डायनासोर है और ये लॉन्ग लेग लॉन्ग नेक सौरोपॉड्स में आता है। लॉन्ग नेक सौरोपॉड्स में आता है, ये रहा आपका सौरोपॉड, ठीक है। तो क्लाइमेट चेंज की वजह से शायद 5th mass extinction हुआ है, ये नया रिसर्च आया है। अदरवाइज अब तक हम क्या समझते थे, 5th mass extinction के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, एस्टेरॉयड। दैट वॉज द थियरी, 5th mass extinction took place because of the asteroid, लेकिन अभी कहा जा रहा है कि maybe 5th mass extinction के लिए कौन responsible है, climate change is responsible for the 5th mass extinction। चलिए आगे, तो ये हो गया आपका पूरा का पूरा। फिर हमने कहा था तारंतुलास क्या होते हैं, मैंने आपको शो किया था, these are the hairy, they are large spiders। ये आपने स्पाइडर मैन में देखे होंगे इस तरह के स्पाइडर्स, तो इन स्पाइडर्स को तारंतुलास कहते हैं। याद रखिए, स्पाइडर्स को हम क्या कहते हैं, तारंतुलास कहते हैं। तो तारंतुलास आर लार्ज हेरी स्पाइडर्स विच आर मोस्टली नॉक्चुरनल। दिस इज अगेन इंपॉर्टेंट फॉर योर प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन। तारंतुलास आर मेनली नॉक्चुरनल, ओके, दे आर मेनली नॉक्चुरनल्स। चलिए आगे, अब हम आते हैं स्टेलर फिंगरप्रिंट्स पे। अब इस स्टेलर फिंगरप्रिंट्स में आपके बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर होने वाले हैं, ठीक है। इनको आपको बहुत केयरफुली सुनना है, ठीक है। राधिका, आपको मेरे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, आई होप आपने किया होगा, ठीक है। आपने मेरे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब किया होगा, आई होप राधिका। चलिए अब सुनते हैं हम स्टेलर फिंगरप्रिंट के बारे में। आपको ये ऑलरेडी पता है कि वी कैन यूज ट्री रिंग्स रिकॉर्ड टू अंडरस्टैंड द सीजंस एंड क्लाइमेट चेंज दैट हैपेंड इन द पास्ट। लास्ट 100 या 1000 ईयर अगो भी क्या क्या और किस किस तरीके से क्लाइमेट चेंज हुआ है, किस तरीके से सीजन्स में चेंज हुआ है, ये सब हम ट्री रिंग्स के हेल्प से स्टडी कर सकते हैं, ये आपको पता है ऑलरेडी। उसी तरह सुपरनोवास दैट टेक प्लेस रिलेटिवली क्लोज टू द अर्थ कैन डिसरप्ट इट्स क्लाइमेट एंड हैव डन सो फार सो 4 times इन द लास्ट 40,000 ईयर्स। तो देखिए, 40,000 ईयर्स में हमारे अर्थ पे 4 times अर्थ का क्लाइमेट चेंज हुआ था बिकॉज ऑफ द सुपरनोवास। और वो हमें कैसे पता चला, ट्री रिंग्स की वजह से। मतलब हुआ ये कि ट्री रिंग्स को जब हमने स्टडी किया तो जिस टाइम में ट्री रिंग्स में चेंजेस, मेजर चेंजेस हमें दिखे उसी टाइम में सुपरनोवा हुआ था। ट्री रिंग्स में जिस टाइम में चेंजेस दिखे मेजर उसी टाइम में सुपरनोवा हुआ था। इससे हमने लिंक लगाई कि सुपरनोवा आर लिंक्ड टू द क्लाइमेट चेंज ऑन द अर्थ एंड दैट कैन बी स्टडीड और प्रूव्ड विद द हेल्प ऑफ ट्री रिंग्स। चलिए आगे, अब देखिए, ये जो है ये ट्री रिंग्स है, ये पहले फर्स्ट ईयर की ग्रोथ है, ये सेकेंड ईयर की, थर्ड ईयर की, फोर्थ ईयर की, फिफ्थ ईयर की, सिक्स, सेवेंथ, एट, नाइन, टेन, एलेवन, ट्वेल्व, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19। तो ये इस ट्री को हम क्या कह सकते हैं, दिस ट्री इज 19 ईयर्स ओल्ड, क्योंकि इसमें 19 ट्री रिंग्स है, तो ये 19 ईयर ओल्ड है। उसके बाद अगर आप देखोगे, इस ट्री रिंग्स की विड्थ सबसे ज्यादा है ना, ये इस ट्री रिंग की विड्थ क्या है, सबसे ज्यादा है। सर यही जिस ईयर की बात कर रहे हैं हम, ये नॉर्मल ईयर के इक्वल की है या कोई और टर्म है, नॉर्मल ईयर के इक्वल ही है, ओके। तो अब देखिए, ये इसकी विड्थ ज्यादा है और इसकी विड्थ कम है, इसका मतलब क्या है कि 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 टेंथ ईयर में ड्राउट था। इस ट्री की ग्रोथ के टाइम टेंथ ईयर में क्या था,
ड्राउट था, तो वो कैसे आप फाइंड आउट करोगे? अब 2020 चल रहा है तो ये 19th ईयर है, मतलब 2019, 18, 17, 16, मतलब 2009 जो था ना, 2009 में ड्राउट पड़ा था, ये हमें इस ट्री रिंग से पता चलता है। 2009 में ड्राउट पड़ा था 10, 11, और फिर हमें ये पता चला कि 2012 में देर वॉज वेरी गुड रेनफॉल, तभी तो वो ट्री रिंग की ग्रोथ अच्छी हो गई, गुड रेनफॉल। यू आर गेटिंग मी गाइस? और उसी ईयर में फॉरेस्ट फायर भी हुई थी, ये रहा फॉरेस्ट फायर की वजह से स्कार। तो ये सब चीजें हमें ट्री रिंग से पता चलती कि हाउ वी कैन स्टडी क्लाइमेट ऑफ द पास्ट विद द हेल्प ऑफ ट्री रिंग्स, वो हम पढ़ सकते। उसी तरह इस क्लाइमेट पे सुपरनोवा का कैसे इंपैक्ट होता है, ये भी हम स्टडी कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ ट्री रिंग्स, स्प्रिंग, लेट समर, फॉल एंड ऑल। ओके, ये ट्री रिंग वाला पॉइंट सभी को क्लियर हुआ। अब हम आ रहे हैं सुपरनोवा पे। गाइस, अगर आपने कभी सुपरनोवा सुना नहीं होगा, अगर आपको सुपरनोवा के बारे में सिर्फ बेसिक आइडिया है, तो आज मैं आपको सुपरनोवा के बारे में इतनी अच्छे से तरीके से बताऊंगा कि आपको लाइफ टाइम सुपरनोवा के बारे में याद रहेगा। प्लस आप सुपरनोवा जो है कभी भी आंसर गलत नहीं करोगे सुपरनोवा वाला, ठीक है? बहुत केयरफुली एक एक पॉइंट आपको सुनना है। सर, स्कार का नेक्स्ट ईयर होगा? हाँ रुद्राणी, डिपेंड है, आप वो काउंट करके समझ सकते हो। अब सुनिए सुपरनोवा, व्हाट इज सुपरनोवा? इट इज द बिगेस्ट एक्सप्लोजन दैट ह्यूमंस हैव एवर सीन। भाई साहब, आप दिवाली में बहुत बड़ा पटाखा आपने फोड़ा तो आपको ऐसा लगता है कि देखो पूरे गली में सबसे बड़ा पटाखा और सबसे ज्यादा रोशनी मेरे पटाखों की है। भाई तू कुछ भी नहीं है, समझा क्या? सुपरनोवा से बड़ा एक्सप्लोजन दुनिया में आज तक हमारे ना हमारे माता पिता, दादा दादी, नाना नानी, पर दादा पर दादी, किसी ने नहीं देखा। सबसे बड़ा जो एक्सप्लोजन ह्यूमन ने आज तक देखा है वो है सुपरनोवा। और ये जो एक्सप्लोजन है, ये जो ब्लास्ट है, ये एक्सट्रीमली ब्राइट होता है, सुपर पावरफुल होता है। और ये ब्लास्ट किसका होता है? स्टार का। तो याद रखिए, व्हाट इज सुपरनोवा? इट इज द ब्लास्ट ऑफ स्टार। व्हाट इज सुपरनोवा? इट इज द एक्सप्लोजन ऑफ स्टार। राधिका, व्हाट यू वांट मी टू एक्सप्लेन अगेन? राधिका, इट इज द ब्लास्ट ऑफ स्टार, इट इज द एक्सप्लोजन ऑफ स्टार। अब ये क्यों होता है, वन बाय वन देखिए। सुपरनोवा इट इज कॉज्ड बाय टू रीजंस, दो रीजन से सुपरनोवा हो सकता है। ओके, नो सर, इको फ्रेंडली दिवाली इन अवर प्लेस, नो क्रैकर्स, दैट्स वेरी गुड रुद्रानी। टू रीजन से होता है, मैं पहले आपको पहला रीजन बताता हूँ। वन टाइप ऑफ सुपरनोवा इज कास्ट बाय द लास्ट रे, मतलब ये स्टार जा रहा है और अब स्टार को मरना है। मरने से पहले वो क्या करता है? हुर्रे, मैं मरने वाला हूं, इस तरह से बोलेगा। बोलेगा इस तरह से? यस रिद्धि, इट टेक्स प्लेस इन स्पेस। नहीं, लेकिन वो हमें बताता है कि गाइस ब्राइट लार्ज एक्सप्लोजन हो जाता है और हमें पता चलता है कि रिसेंटली वन स्टार डाइड, एक स्टार की डेथ हो गई। जोर से ये आवाज होती है और लाइट आती है। तो वन टाइप इज कॉज्ड बाय द डाइंग मैसिव स्टार व्हेन, एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, सुपरनोवा, इस तरह के सुपरनोवा के लिए इट इज मस्ट कि स्टार शुड बी मैसिव। अगर एवरेज स्टार होगा तो उसकी डेथ नहीं होती, वो कन्वर्ट होता है वाइट ड्वार्फ में। तो सुपरनोवा होने के लिए पहला रिक्वायरमेंट क्या है? इट दैट स्टार शुड बी मैसिव स्टार। ओके, सो व्हेन मैसिव स्टार डाइज, इट एक्सप्लोड्स इनटू अ लार्ज ब्राइट एक्सप्लोजन एंड दैट इज नोन एज सुपरनोवा। दैट इज नोन एज सुपरनोवा। दिस हैपेंस व्हेन स्टार एट लीस्ट 5 times। अब मैसिव स्टार आप किसे कहोगे? एनी स्टार हुज मास इज मोर देन 1.4 times द मास ऑफ सन, 1.4 times the mass of sun। हमारा जो सन है उसका जितना मास है उससे अगर 1.4 times से ज्यादा मास होगा किसी स्टार का तो आप उसे कहते हो मैसिव स्टार। अगर किसी स्टार का मास इससे कम है उसे आप कहोगे एवरेज स्टार। तो बताइए, अवर सन इज अ मैसिव स्टार और एवरेज स्टार? अवर सन इज अ मैसिव स्टार और अ एवरेज स्टार? यस गाइज, प्लीज आंसर मी, जल्दी से आंसर करो सो दैट आई कैन गो अहेड। अवर स्टार इज अ मैसिव स्टार और अ एवरेज? अवर सन इज अ, यस रुद्रानी, वेरी गुड, द ट्री रिंग वंस। ओके राधिका मोरे, विल डू वन थिंग। राधिका,
अभी हमने सुपरनोवा स्टार्ट कर दिया है, तो आई विल एक्सप्लेन दैट एट द एंड ऑफ द क्लास। जब क्लास खत्म होगा ना हमारा, तो मैं क्लास खत्म होते वक्त एक बार ट्रेडिंग आपको एक्सप्लेन करूंगा एंड देन क्लास एंड करूंगा। ओके राधिका? यस, आवर सन इज अ एवरेज स्टार। तो सुपरनोवा इज कॉज्ड बाय द डेथ ऑफ मैसिव स्टार। इट इज द लास्ट हुर्रे ऑफ अ मैसिव स्टार। ओके, अब जब मैसिव स्टार बर्न होते हैं, दे बर्न ह्यूज अमाउंट्स ऑफ न्यूक्लियर फ्यूल एट देयर कोर्स और सेंटर्स एंड दे प्रोड्यूस टन्स ऑफ एनर्जी। अब हमारा सन एवरेज स्टार है, अवर सन इज एवरेज स्टार, बट स्टिल अवर सन इज प्रोड्यूसिंग मैसिव अमाउंट ऑफ एनर्जी। प्रोड्यूस कर रहा है या नहीं? इट्स बिकॉज ऑफ ओनली अवर सन दैट वी कैन सर्वाइव ऑन अर्थ। हमारी अर्थ पे जो भी चीजें एग्जिस्ट कर रही है ना, इट इज बिकॉज ऑफ दिस अवर सन ओनली। तो अगर सन इतनी ज्यादा एनर्जी हमारे अपनी खुद की कोर में बना सकता है, तो फिर एक मैसिव स्टार में कितनी ज्यादा एनर्जी बनती होगी? मैं क्विक आपको बताता हूँ हमारे सन का स्ट्रक्चर। सन का जो इनर मोस्ट लेयर है उसे हम कहते हैं कोर, उसे हम क्या कहते हैं? कोर। और इस कोर के अंदर होता है न्यूक्लियर फ्यूजन। ओके, न्यूक्लियर फ्यूजन, और इस न्यूक्लियर फ्यूजन की वजह से इनॉर्मस अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज होती है। मतलब हाइड्रोजन और हाइड्रोजन, ये दोनों हाइड्रोजन मिलकर हीलियम बनता है एंड इनॉर्मस अमाउंट ऑफ एनर्जी इज रिलीज्ड। इसे कहते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन, फ्यूजन। ओके, दिस न्यूक्लियर फ्यूजन टेक्स प्लेस इन एवरी स्टार्स कोर। हर एक स्टार के कोर के अंदर क्या होता है? न्यूक्लियर फ्यूजन होता है। इस कोर के बाहर जो दूसरा लेयर होता है हमारे सन में, उस लेयर को हम कहते हैं रेडिएटिव जोन। तो इनर मोस्ट हुआ कोर, उसके बाद सेकेंड हुआ रेडिएटिव जोन। सेकेंड क्या हुआ? रेडिएटिव जोन। तो इस कोर में जो भी ये इनॉर्मस अमाउंट ऑफ एनर्जी जनरेट हुई है ना, ये एनर्जी इस जोन में क्या होती है? रेडिएट होती है। एनर्जी रेडिएट्स फ्रॉम द कोर टुवर्ड्स द आउटसाइड ऑफ द सन, दैट इज रेडिएटिव जोन। हम इसे रेडिएटिव जोन क्यों कहते हैं? बिकॉज इट इज लाइक रेडिएशन जो है, इट इज एम्प्टी। मतलब यहाँ पे ना सॉलिड है, लिक्विड में गैस है, मतलब देयर इज नो मीडियम। जब एनर्जी या हीट किसी भी मीडियम मतलब वैक्यूम से पास होती है, तो उसे हम रेडिएशन कहते हैं। अगर एनर्जी या हीट सॉलिड में से पास हो रही है, तो हम उसे कंडक्शन कहते हैं। अगर एनर्जी या हीट फील्ड मतलब फ्लूइड में से, फ्लूइड का मतलब क्या होता है? लिक्विड या गैस में से पास हो रही है, तो हम उसे कन्वेक्शन कहते हैं। ओके, उसे हम क्या कहते हैं? कन्वेक्शन। तो इस रेडिएटिव जोन के बाद तीसरा जो लेयर है हमारे सन के स्ट्रक्चर का, उसे हम कहते हैं कन्वेक्टिव जोन। अब कन्वेक्टिव जोन का मतलब क्या है कि यहाँ पे क्या एग्जिस्ट करता है? गैस एग्जिस्ट करता है, इसीलिए यहाँ पे एनर्जी का कन्वेक्शन हो रहा है। गैस या लिक्विड एग्जिस्ट करेगा तो एनर्जी ट्रांसफर जो होता है उसे कन्वेक्शन कहते हैं। अगर सॉलिड में से ट्रांसफर हो रहा है तो उसे कंडक्शन कहते हैं, और वैक्यूम में से ट्रांसफर हो रहा है तो उसे रेडिएशन कहते हैं। ये तीन हो गए इसके मेन स्ट्रक्चर। इसके बाद आता है आपका फोटोस्फीयर, या आप कह सकते हो क्रोमोस्फीयर। आफ्टर क्रोमोस्फीयर आएगा आपका फोटोस्फीयर, और इस फोटोस्फीयर के बाद आएगा आपका कोरोना। तो ये जो तीन है, कोरोना, फोटोस्फीयर एंड क्रोमोस्फीयर, इन तीनों को हम कहते हैं एटमोस्फीयर ऑफ द सन। इन तीनों को हम क्या कहते हैं? एटमॉस्फेयर ऑफ द सन। ओके, क्लियर। सो यहां पे देखिए सन के स्ट्रक्चर में इनर मोस्ट कोर जहां पे न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, फिर रेडिएटिव जोन, फिर कन्वेक्टिव जोन, ये तीन हो गए सन के एक्चुअल पार्ट। इसके बियॉन्ड जो सन के होते हैं क्रोमोस्फेयर, फोटोस्फेयर और कोरोना, इन तीनों को कहते हैं सन का एटमॉस्फेयर। वी आर गोइंग अहेड। समझ में आ रहा है राधिका? गाइज, आपको समझ में आ रहा है ना? इंपॉर्टेंट है ये चीजें, तो इसलिए यहां देख लीजिए। तो जो मैसिव स्टार्स होते हैं, अगर सन के कोर में इतनी ज्यादा एनर्जी जनरेट हो रही है, तो मैसिव स्टार के कोर में इमेजिन कीजिए कितनी ज्यादा एनर्जी जनरेट होगी। तो ये जो इनॉर्मस अमाउंट ऑफ एनर्जी जनरेट हो रही है कोर में मैसिव स्टार के, वो एनर्जी की वजह से क्या होता है? उसका जो सेंटर है दैट गेट्स वेरी हॉट, सेंटर गेट्स वेरी वेरी हॉट। तो पहला पॉइंट, सुपरनोवा इज द एक्सप्लोसिव डेथ ऑफ मैसिव स्टार। ओके, मैसिव स्टार के कोर में इनॉर्मस अमाउंट ऑफ एनर्जी जनरेट हो रही है। ग्रेट अंजलि, ग्रेट। अब देखिए, अब ये जो स्टार्स होते हैं, वेदर इट इज अवर सन और वेदर इट इज अ मैसिव स्टार, मुझे बताइए व्हाट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ग्रेविटी इन द स्पेस।
Gravity exists because of what? According to Albert Einstein, what is responsible for the gravity in the space? After you answer, then only I will go ahead. Because this is very, very important. Huh? This is very, very important. You have to know. If you don't know, then we can not go ahead. Chalo, bolo jaldi. Yes guys, so gravity is because of the mass. Gravity kiski wajah se hoti hai? Very good, it is because of the mass. Jinko pata nahi, yaad rakhiye, according to Albert Einstein, gravity is because of the mass. Ab mujhe bataiye, agar koi massive star hai, to uski gravity bhi bahut zyada hogi na? Massive star will have massive gravity. Dusra mujhe aapko ye question puchna hai. Why the shape of earth is geoid? Very good. Anjali, very good. Shraddha. Bataiye, earth ka shape ground ya geoid kyun hai? Kyun hai, bolo. Good morning, Lansome Hukil. Where are you from, Lansome? Northeast, if I'm not wrong. You must be from Northeast India. Chalo, quickly batao. I'm waiting for your answer, guys. Why the shape of earth is round or geoid? Rotation, revolution or kya hai? Bolo. Nahi bachcho. Rotation and revolution nahi. Suniye. Hamari earth ka shape geoid hai, uska reason hai. Dekhi, earth has mass. Earth ko kya hai? Mass hai. Normally ye jo mass hai na, it should go away. मतलब ये एक साथ क्यों रहता है मास? ये अर्थ का मास एक साथ पकड़ के मास को किसने रखा है? तो that is by the gravity. तो gravity क्या करती है? किसी भी मास को squeeze करना चाहती है in a small ball. Gravity want to squeeze any mass into a small ball. Okay? लेकिन उसी time तो ये जो आपका massive star है, massive star में gravity है. Yes. Massive star में gravity, massive gravity है. Massive star mein massive gravity hai. And because of this massive gravity, star's gravity tries to squeeze the star into the smallest, tightest ball possible. Jitna dense or small structure ban sakta hai, utna dense or small structure wo gravity banana try karegi is massive star ka. Usi time is star ke core mein kya generate ho rahi hai? Enormous amount of energy generate ho rahi hai. और इस एनर्जी, ये एनर्जी कहां जा रही है? कोर से रेडिएटिव जोन, रेडिएटिव जोन से कन्वेक्टिव जोन, कन्वेक्टिव जोन से क्रोमोस्फीयर, क्रोमोस्फीयर से फोटोस्फीयर, फोटोस्फीयर से कोरोना और कोरोना से स्पेस में जा रही है. मतलब एनर्जी एक्सपांड, एनर्जी की वजह से स्टार एक्सपांड हो रहा है और ग्रेविटी की वजह से स्टार क्या हो रहा है? स्क्वीज हो रहा है. तो ये दो अपोजिट फोर्सेस एक्ट करते हैं. कहां पे? इस स्टार पे. कहां एक्ट कर रहे हैं? किसी भी स्टार पे ये दो फोर्सेस एक्ट करते हैं. इट इज बिकॉज ऑफ द ग्रेविटी स्टार रिमेंस द स्टार एंड इट इज बिकॉज ऑफ द एनर्जी दैट इज बीइंग इमिटेड फ्रॉम द कोर ऑफ द स्टार. स्टार कीप्स एक्सपांडिंग स्क्वीजिंग, एक्सपांडिंग स्क्वीजिंग. तो इसलिए वो जैसा है वैसे ही रहता है. तो देखिए, अ स्टार इज इन बैलेंस बिटवीन टू अपोजिट फोर्सेस. अ स्टार इज इन बैलेंस बिटवीन टू अपोजिट फोर्सेस. The star's gravity tries to squeeze the star into the smallest, tightest ball possible, and the nuclear fuel burning in the star's core creates a strong outward pressure. Clear? So, mujhe aap bataoge ki star mein, hello Sarika Rani, hi, how's you and where are you from? Ab mujhe aap bataoge which two forces are responsible for keeping star a star. Bataiye. Yes guys, तो एक उसको squeeze करना चाहता है और दूसरा उसको expand कर रहा है, जो उसको outward pressure दे रहा है. Am I right guys? Energy and gravity, outward pressure and gravity. चलिए आगे. अब ये देख लीजिए, core, heat and pressure, outward, gravity inward आ रहा है और ये outward जा रहा है. ये दोनों forces इसको क्या करते हैं? Balance करके रखते हैं. Okay, चलिए आगे. A massive star runs out of fuel. जब इस massive star के core में जो hydrogen है,
when that hydrogen runs out, that massive star runs out of the hydrogen, तो क्या वो massive star energy generate कर पाएगा? क्या वो massive star heat generate कर पाएगा? No, that massive star will not be able to generate heat, that massive star will not be able to generate energy. तो अगर वो massive star energy या heat generate नहीं कर पा रहा है, energy या heat generate नहीं कर पा रहा है, तो उसपे जो outward pressure act हो रहा था, उसपे जो outward pressure act हो रहा था, वो exist करेगा? अब वो outward pressure exist करेगा क्या? No, now that outward pressure will not exist. अब star पे कौन सा pressure act कर रहा है? There is only one pressure that is acting on the star right now, and that pressure is gravity. Only one pressure acting, that force is gravity, और उस gravity की वजह से, वो gravitational pull की वजह से, वो star squeeze होगा और collapse हो जाएगा. उस collapse को ही हम क्या कहते हैं? Supernova. So what is supernova? Death of a massive star under the weight of its own mass or under the weight of its own gravity, and that is supernova. So इसीलिए आपके average star का supernova नहीं हो सकता, क्योंकि average star का mass ही कम होता है. Supernova होने के लिए gravity enormous चाहिए, और enormous gravity के लिए enormous mass चाहिए, और average star का mass तो average है. इसलिए देख लीजिए, average star में supernova नहीं होता. Average star में average star convert होता है red giant में, red giant से वो planetary nebula बनेगा और उसके बाद white dwarf बन जाएगा. लेकिन जो massive star होता है वो red super giant बनता है, फिर उसके बाद planetary nebula होता है, उसके बाद supernova होता है, और उसके बाद वो convert होता है either neutron star or the black hole. समझ में आया? सभी को अच्छे से समझ में आया? So अगर आपको समझ में आ गया है तो I will go ahead. चलो बोलो. तो सुपरनोवा समझ में आ गया सभी को? चलिए आगे चलते हैं हम. सो दिस इज ऑल. अब एक बार फिर मैं आपको बताता हूं, व्हाट इज सुपरनोवा? इट इज द एक्सप्लोसिव डेथ ऑफ अ मैसिव स्टार. स्टार पे दो फोर्सेस एक्ट करते हैं, एक ग्रेविटी जो उसको स्क्वीज करती है, एक आउटवर्ड प्रेशर जो उसको एक्सपांड करता है. आउटवर्ड प्रेशर किसकी वजह से क्रिएट होता है? बिकॉज ऑफ द एनर्जी और हीट दैट इज बीइंग जनरेटेड इनसाइड द कोर ऑफ द स्टार. उसके बाद जब वो स्टार, उसके कोर में जो फ्यूल है वो खत्म हो जाता है, तो स्टार स्टॉप्स प्रोड्यूसिंग एनर्जी, स्टार स्टॉप्स प्रोड्यूसिंग हीट. तो आउटवर्ड प्रेशर जो था या फोर्स जो था वो एग्जिस्ट नहीं करता. नाउ दिस स्टार विल कोलैप्स under its own gravity, under its own mass, और उसी collapse की वजह से एक बड़ा blast हो जाएगा, और उस blast को हम कहते हैं supernova. उस blast को हम कहते हैं supernova. सौरभ पाटिल, इस क्लास ये थोड़ी supernova end होने के बाद ना मैं वो पूरी life cycle of star explain करूँगा, उसमें आपको और अच्छे से समझ में हो जाएगा. Okay, समझ में आ जाएगा. ओके, क्लियर? यहां तक अभी इतना याद रखिए, ब्लास्ट ऑफ स्टार. चलिए आगे. अ मैसिव स्टार रन्स आउट ऑफ फ्यूल, इट कूल्स ऑफ, ग्रेविटी विंस आउट एंड द स्टार सडनली कोलैप्सेस. इमेजिन 1 मिलियन टाइम्स द मास ऑफ अर्थ कोलैप्सिंग इन 15 सेकेंड. उसका आवाज, उसका लाइट कितना होगा, कितनी ज्यादा एनर्जी इमिट होगी. जस्ट इमेजिन गाइस. ओके, सो इमेजिन समथिंग 1 मिलियन टाइम्स द मास ऑफ अर्थ कोलैप्सिंग इन 15 सेकेंड. इमेजिन समथिंग 1 मिलियन टाइम्स मास ऑफ अर्थ कोलैप्सिंग इन 15 सेकेंड. दैट्स सो कूल, राइट? शुड वी गो अहेड गाइज? शुड वी गो अहेड? अब चलिए आगे वाले स्लाइड पे जाते, आपको यहां पर कूल इंफॉर्मेशन पता चल गई. वी आर गोइंग अहेड. नाउ सी, a very dense core is left. अब ये supernova होने के बाद क्या होता है पता है? Supernova हुआ मतलब gravity ने क्या किया? What gravity did? Gravity converted that massive star into a dense, हम ball कहेंगे उसको, एकदम smallest and densest ball में उसने convert किया. उसी dense ball को हम कहते हैं. तो वापस आप पीछे क्या रह गया? अ वेरी डेंस कोर.
A very dense core is left behind along with an expanding cloud of hot gases. और उस एक्सप्लोजन की वजह से हॉट गैस क्या हो जाएगी, उस कोर में से बाहर निकल जाएंगे, उसी को हम एक्सपांडिंग क्लाउड ऑफ हॉट गैस कहते हैं, कॉल्ड नेब्यूला. सो व्हाट इज नेब्यूला, व्हाट इज नेब्यूला गाइस, इट इज द एक्सपांडिंग क्लाउड ऑफ हॉट गैसेस. व्हाट इज नेब्यूला, इट इज द एक्सपांडिंग क्लाउड ऑफ हॉट गैसेस लेफ्ट बिहाइंड बाय सुपरनोवा. Left behind by supernova. Is that clear, guys? इसमें हम वापस आएंगे. Clear? Clear? चलिए आगे चलते हैं. तो अब आपको supernova समझ में आ गया और आपको nebula भी समझ में आ गया. We are going ahead. अब ये एक टाइप हुई ना, एक सुपरनोवा क्या होता है, जब मैसिव स्टार की डेथ होती है उसकी वजह से जो एक्सप्लोजन होता है ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से, उससे जो एक्सप्लोजन होता है उसे आप सुपरनोवा कहते हो. और भी एक तरीका है सुपरनोवा का, और भी एक तरीके से सुपरनोवा यूज होता है या सुपरनोवा एग्जिस्ट करता है. सुनिए कैसे. अ सेकेंड टाइप ऑफ सुपरनोवा कैन हैपन इन सिस्टम्स वेयर टू स्टार्स. अब सपोज एक सिस्टम है जिसमें दो स्टार है एंड दे आर ऑर्बिटिंग वन अनादर, एंड इन दो स्टार में से एक वाइट ड्वार्फ है जिसकी साइज अर्थ की इतनी है. ओके okay? So, जब टू स्टार सिस्टम में सेकेंड टाइप ऑफ सुपरनोवा टेक्स प्लेस इन टू स्टार सिस्टम, इन दिस टू स्टार सिस्टम इट इज मस्ट कि वन स्टार शुड बी अ वाइट ड्वार्फ एंड हुज साइज इज ऑफ द साइज ऑफ अर्थ, एंड अनादर स्टार शुड बी मैसिव स्टार. अनादर स्टार मैसिव होना चाहिए, लेकिन एक मस्ट है कि एक क्या होना चाहिए, वाइट ड्वार्फ ही होना चाहिए. My cousin said Nebula is Thanos' daughter. Is it? सच में? ये तो आप मतलब ग्रीक माइथोलॉजी में चले गए हैं ना रुद्रानी. तो देखिए, this is white dwarf. Okay, this is white dwarf. ये एक स्टार हुआ आपका और ये है आपका मैसिव स्टार. अब ये मैसिव स्टार इस वाइट ड्वार्फ के अराउंड घूम रहा है गोल गोल, और ये वाइट ड्वार्फ इसके अराउंड गोल गोल घूम रहा है. ये गोल गोल घूमते वक्त क्या होता है, ये जो मैसिव स्टार है इससे ये वाइट ड्वार्फ धीरे धीरे मास लेने लगता है, क्योंकि ये कहता है भाई मेरे पास का मास कम है, थोड़ा मास मुझे दे दे. तो ये इससे कंटिन्यूअसली मास लेते रहता है. जब ये मास लेगा तो स्लोली द ग्रेविटी ऑफ दिस वाइट ड्वार्फ विल इंक्रीज, स्लोली द ग्रेविटी ऑफ दिस वाइट ड्वार्फ विल इंक्रीज. बट वाइट ड्वार्फ इज व्हाट्स लेफ्ट आफ्टर द स्टार द साइज ऑफ आवर सन हैज रन आउट ऑफ फ्यूल. इफ वन वाइट ड्वार्फ कोलाइड्स विद अनदर और पुल्स टू मच मैटर फ्रॉम इट्स नियर बाय स्टार, द वाइट ड्वार्फ कैन एक्सप्लोड एंड देन कबूम. तो क्या हो रहा है कि वो जो वाइट ड्वार्फ है दूसरे स्टार से अपना मास ले रहा है, ले रहा है, ले रहा है, ले रहा है. एक पॉइंट ऐसा आएगा कि उसकी ग्रेविटी इतनी ज्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि वाइट ड्वार्फ के अंदर आउटवर्ड प्रेशर नहीं होता, कोर में न्यूक्लियर फ्यूजन नहीं हो रहा है वाइट ड्वार्फ के अंदर. वाइट ड्वार्फ ऑलरेडी जब एवरेज स्टार मर जाता है ना उससे वाइट ड्वार्फ बनता है, तो उसमें आउटवर्ड प्रेशर ही नहीं है, और ऊपर से ये मास लेते जा रहा है, लेते जा रहा है, लेते जा रहा है. एक पॉइंट ऐसा आएगा कि ग्रेविटी इतनी बढ़ जाएगी इट विल कबूम, कोलैप्स हो जाएगा अपने आप में. और जैसे ही वो कोलैप्स हो जाएगा, आपका सुपरनोवा हुआ. तो सुपरनोवा दो तरीके से हो सकता है, एक तो मैसिव स्टार के साथ हो सकता है जब वो उसकी डेथ होगी, या वाइट ड्वार्फ के साथ हो सकता है जब वाइट ड्वार्फ टू स्टार सिस्टम में एक दूसरे को ऑर्बिट कर रहे हैं. इजंट इट कूल गाइस, विल आवर अर्थ ऑल्सो बिकम अ स्टार इन फ्यूचर. नेवर सिकंदर, नेवर. Our star is a planet. Our star can. Our Earth is a planet. Our Earth cannot become a star. Never. Okay. चलिए आगे. तो देख लीजिए. They outshine their entire galaxies for few days or even month. मतलब जब supernovas होते हैं, whether white dwarf से हो या फिर normal वाला massive star से हो, जब वो होते हैं तो इतनी bright light emit होती है that bright light remains like that for few days or even for months. ठीक है. नॉर्मली एवरी 100 ईयर्स जो होते हैं ना, 100 ईयर्स में एटलीस्ट 2 to 3 सुपरनोवा होते हैं, दैट इज व्हाट साइंटिस्ट बिलीव. लेकिन हमें वो दिख नहीं पाते क्योंकि अर्थ और स्पेस के बीच में डस्ट है. बिकॉज ऑफ दैट डस्ट दी सुपरनोवाज आर नॉट विजिबल टू अस. तो एस्ट्रोनॉमर्स बिलीव दैट अबाउट 2 to 3 सुपरनोवाज अकर ईच सेंचुरी इन गैलेक्सीज लाइक अवर ओन मिल्की वे. हमारी जो मिल्की वे गैलेक्सी, इसमें हर 100 साल में 2 से 3 सुपरनोवाज होते हैं. Our Earth is a planet, so how can it turn into star? Yes, true.
You are right, Radhika. Okay, then because the universe contains so many galaxies, astronomers observe a few hundred supernovas per year outside our galaxy. हमारी गैलेक्सी में अगर 2 से 3 सुपरनोवा हर 100 साल में होते हैं, तो हर 100 साल में हम hundreds of supernovas observe कर सकते हैं, because there are thousands of galaxies all over in the space. So what supernova is dangerous? Yes, Riddhi talent hub. अगर सुपरनोवा अर्थ के बहुत पास हो जाता होगा ना, तो उस सुपरनोवा की वजह से अर्थ में क्लाइमेट चेंज होता है, अर्थ पे क्लाइमेट चेंज हो सकता है. It is dangerous for nature on Earth. Okay, space dust blocks our view of most of the supernovas within the Milky Way. हम supernovas नहीं देख पाते क्योंकि because of the dust that is present in the space. Okay, चलिए आगे. अब देखिए supernova के benefit क्या है. How bright are supernovas? So scientists have learned a lot about universe. So why we study supernova? To know about the universe. Why we study supernova? To know about our universe, ठीक है? So they use the second type of supernova, the kind involving white dwarf like a ruler to measure distances in space. So second type of supernovas are used to measure the distance in space. They are used to measure the distance in space. क्योंकि इस सुपरनोवा से इनके टेलीस्कोप्स तक आने के लिए लाइट को जितना टाइम लगा ना, तो आपको अगर स्पीड ऑफ लाइट पता है, जो टाइम लगा वो पता है, स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम, स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम. हमें अगर डिस्टेंस निकालना है तो टाइम कितना लगा ये हमें पता है, स्पीड लाइट का कितना ये हमें पता है, हम डिस्टेंस निकाल सकते हैं. तो सुपरनोवास आर यूज टू मेजर द डिस्टेंस इन स्पेस. लेकिन कौन से सुपरनोवा? सुपरनोवा दैट इन्वॉल्व वाइट डवार्फ. सुपरनोवास दैट इन्वॉल्व वाइट डवार्फ, उनको हम यूज करते हैं टू मेजर द डिस्टेंस इन द स्पेस. देन देखिए, at their cores, stars convert simple elements like hydrogen into heavier elements. Hydrogen को convert किया जाता है helium में. सिर्फ helium में ही convert होता है, ऐसा नहीं. There are hundreds and thousands of stars. So there are some stars who convert hydrogen into carbon, hydrogen into nitrogen, and only this is very important for your prelims, guys. This is very very important for your prelims. Only massive stars can make heavy elements like gold, silver and uranium. आपके अर्थ पे आज जितने भी एलिमेंट्स आपको मिलते हैं ना, ये सारे एलिमेंट्स आर द प्रोडक्ट ऑफ, दीज ऑल एलिमेंट्स आर द प्रोडक्ट ऑफ न्यूक्लियर फ्यूजन इन द स्टार. हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स एंड मिलियंस एंड बिलियंस ईयर्स एगो स्टार में जो फ्यूजन हुए, उस फ्यूजन के बाद स्टार का, अब क्योंकि वो मैसिव स्टार था तो उसका एक्सप्लोजन हुआ, सुपरनोवा हुआ, उसकी वजह से एक एक्सपांडिंग हॉट क्लाउड ऑफ गैस क्रिएट हुआ जिसे हमने नेबुला कहा. और जब ये नेबुला कूल डाउन हुआ तो उससे प्लैनेट्स बन गए, एस्टेरॉइड बन गए, क्यूपर बेल्ट की बॉडीज बन गई, ये सब बन गया. तो आपका यहाँ पे पूरा बिग बैंग ही हो गया. ओके, बिग बैंग ही हो गया, क्लियर. तो याद रखिए, ओनली मैसिव स्टार कैन मेक हेवी एलिमेंट्स लाइक गोल्ड, सिल्वर एंड यूरेनियम. ओके, only massive stars can make heavy elements like gold, silver and uranium. अब हमें पता है massive star के core में gold मिल सकता है, तो बोल नहीं सकते ये, हम human इतने ज़्यादा लालची है ना, हम massive star के core में भी जाकर gold लेकर आएंगे. चलिए आगे. बिल्कुल रमनदीप, any heavy element can be created. Each and every element that exists in the universe, that exists on the earth, is the product of the nuclear fusion in these cores of these stars. चलिए आगे. So, अब हमें कैसे हम सुपरनोवा को स्टडी करते हैं, तो वी आर यूजिंग न्यूक्लियर स्पेक्ट्रोस्कोपिक टेलीस्कोप. वी यूज टेलीस्कोप्स टू स्टडी दीज डिफरेंट सुपरनोवास. देन ये न्यू स्टार नाम है इसका, ये टेलीस्कोप हम नॉर्मली यूज करते हैं टू स्टडी सुपरनोवास. ओके, वी यूज देम टू स्टडी सुपरनोवा. अब सुनिए, हर एक स्टार की, सौरभ पाटिल लिसन टू मी वेरी वेरी केयरफुली, अब ये पॉइंट आप बहुत अच्छे से समझिए, इनके थ्रू हम सुपरनोवा को फिर से एक बार रिवाइज कर लेंगे, ठीक है. सुनिए, रुद्रानी ने क्या क्वेश्चन पूछा है. रुद्रानी, सर आई हैव स्टार्टेड प्रिपेयरिंग फॉर 23, शैल आई मेक नोट्स ऑफ दीज क्लासेस. डोंट राधिका, जस्ट अंडरस्टैंड दी थिंग्स दैट आई एम एक्सप्लेनिंग एंड ट्राई टू रिमेंबर एज मेनी एज पॉसिबल. अगर कुछ याद भी नहीं रहता ना, छोड़ दो, बस मैं जो बता रहा हूँ उनको समझो. Only understanding and nothing else. Okay, Radhika, what you question you asked Rudrani? Rudrani ने क्या पूछा है? He is Avengers fan. इसके बाद आपने कुछ पूछा है क्या?
सुदृढ़ वाइट ड्वार्फ वाले सर माय क्वेश्चन आई डोंट सी एनी क्वेश्चन रुद्रानी तो सुनिए हर एक स्टार की अपनी लाइफ स्टार्ट होती है स्टेलर नेबुला से नाउ यू नो व्हाट इज नेबुला अब आपको आंसर करने हैं फटाफट आप लोगों को आंसर करने बोलिए व्हाट इज नेबुला आप आंसर करोगे देन आई विल गो अहेड विदाउट दैट आई विल नॉट गो अहेड व्हाट इज नेबुला यस गाइस क्विकली प्लीज आंसर आई एम वेटिंग फॉर द आंसर गाइस हाँ वॉट इज नेब्यूला इट इज द एक्सपांडिंग क्लाउड ऑफ एक्सपांडिंग हॉट गैस वेरी गुड राधिका सो इट इज द क्लाउड ऑफ एक्सपांडिंग हॉट गैस क्योंकि हमने इसे स्टेलर नेब्यूला क्यों कहा बिकॉज इट इज इट विल कन्वर्ट इन टू स्टार क्योंकि इससे आगे स्टार बनने वाला है इसलिए हमने इसको कहा स्टेलर नेब्यूला तो स्टार की लाइफ कहाँ से स्टार्ट हुई स्टेलर नेबुला से तो स्टार लाइफ स्टार्ट्स इज लाइफ एज अ क्लाउड ऑफ गैस अब ये जो क्लाउड ऑफ गैस है इसमें धीरे धीरे क्या होता है प्रेशर की वजह से टेम्परेचर बढ़ता है टेम्परेचर बढ़ने की वजह से न्यूक्लियर फ्यूजन स्टार्ट होता है जैसे ही इसमें न्यूक्लियर फ्यूजन स्टार्ट हुआ इस स्टेलर नेबुला में जैसे ही न्यूक्लियर फ्यूजन स्टार्ट हुआ इट विल कन्वर्ट इंटू आइदर एवरेज स्टार और इट विल कन्वर्ट इंटू अ मैसिव स्टार अगर इस स्टेलर नेबुला का मास मोर देन द 1.4 टाइम्स द मास ऑफ आवर सन होगा अगर इस स्टेलर नेबुला का मास मोर देन द 1.4 टाइम्स द मास ऑफ आवर सन होगा तो ये स्टेलर नेबुला विल कन्वर्ट इनटू मैसिव स्टार अगर इस स्टेलर नेबुला का मास लेस देन 1.4 टाइम्स द मास ऑफ आवर सन होगा तो दिस स्टेलर नेबुला विल कन्वर्ट इनटू एवरेज स्टार पहले हम एवरेज स्टार वाला डिस्कस करते हैं तो स्टेलर नेबुला क्लाउड ऑफ द एक्सपांडिंग गैस इट कन्वर्ट्स इनटू एवरेज स्टार क्योंकि इसका मास 1.4 टाइम्स द मास ऑफ आवर सन है देन ये एवरेज स्टार में कंटिन्यूस न्यूक्लियर फ्यूजन हो रहा है इसकी वजह से इसमें इसका टेम्परेचर बढ़ रहा है इसका प्रेशर बढ़ रहा है ओके और इसकी एनर्जी इमिट करने की कैपेबिलिटीज एवरी डे बढ़ रही है और इसलिए वो कन्वर्ट होता है रेड जायंट में तो दिस इज द लार्जेस्ट मतलब इसके बियॉन्ड दिस इज ये स्टार है ना एक्सपांड हो रहा है बिकॉज ऑफ द प्रेशर एक्सपांड हो रहा है यस अभिषेक संधु दिस इज चंद्रशेखर लिमिट इसी को हम चंद्रशेखर लिमिट कहते हैं अभिषेक संधु ओके तो सुनिए ये रेड जायंट में कन्वर्ट हुआ अब ये रेड जायंट में कन्वर्ट होने के बाद बिकॉज इट इज अ एवरेज स्टार तो सुपरनोवा नहीं होगा बिकॉज इट इज द एवरेज स्टार तो ये सुपरनोवा नहीं होगा ये कन्वर्ट हो गया प्लैनेटरी नेबुला में अब ये भी क्या हो गया नेबुला ये मतलब इट इज अ क्लाउड ऑफ गैस लेकिन प्लैनेटरी क्योंकि इसमें फ्यूल नहीं है तो ये इसका फ्यूजन नहीं होगा तो ये स्टार में कन्वर्ट नहीं होगा इसलिए इसको हमने प्लैनेटरी नेबुला कहा तो प्लैनेटरी नेबुला अल्टीमेटली किसमें कन्वर्ट हो जाता है व्हाइट ड्वार्फ में प्लैनेटरी नेबुला अल्टीमेटली किसमें कन्वर्ट हो गया व्हाइट ड्वार्फ इट इज डेंस अगर आप कंपेयर करोगे ना डेंसिटी व्हाइट ड्वार्फ की और प्लैनेटरी नेबुला की तो व्हाइट ड्वार्फ इज डेंसर देन प्लैनेटरी नेबुला तो देखिए सौरभ पाटिल समझ रहे हो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन धीरे धीरे आपको समझ में आएगा तो देखिए स्टेलर नेबुला इफ द मास इज लेस देन चंद्रशेखर लिमिट दैट इज मास इज लेस देन 1.4 टाइम्स द मास ऑफ द सन इट विल कन्वर्ट इनटू एवरेज स्टार देन दिस एवरेज स्टार विल कन्वर्ट इनटू रेड जायंट देन दिस रेड जायंट विल बिकम प्लैनेटरी नेबुला एंड देन दिस एक्सपांडिंग क्लाउड ऑफ गैस क्योंकि ये एक्सपांडिंग नहीं है कूल डाउन क्या हॉट नहीं है ना ये कोल्ड गैस है तो ये ग्रेविटी की वजह से क्या हो जाएगा स्क्वीज हो जाएगा एंड इट विल कन्वर्ट इनटू अ व्हाइट ड्वार्फ ओके इट विल कन्वर्ट इनटू अ व्हाइट ड्वार्फ अब आइए ये स्टेलर नेबुला मास ऑफ दिस स्टेलर नेबुला इज मोर देन द 1.4 टाइम्स द मास ऑफ सन दैट इज इट इज मोर देन द चंद्रशेखर लिमिट तो इट विल कन्वर्ट इनटू अ मैसिव स्टार विल कन्वर्ट इनटू अ रेड सुपर जायंट और रेड सुपर जायंट के बाद जो नेक्स्ट स्टेज आने वाली अब क्या होगा दिस स्टार विल रन आउट ऑफ फ्यूल This star will run out of fuel. अब fuel नहीं है तो no energy. Energy नहीं है तो no heat. Heat नहीं है तो no outward pressure. अब इसके पास क्या है Only gravity. And because of that gravity, ये star क्या हो जाएगा Squeeze हो जाएगा इतना ज्यादा squeeze हो जाएगा इतना ज्यादा squeeze हो जाएगा कि उसकी वजह से explosion हो जाएगा Yes, gravity will win. उसकी वजह से एक्सप्लोजन हो जाएगा और इस तरह से इस मैसिव स्टार की एक्सप्लोजिव डेथ हो गई
इस मैसिव स्टार की एक्सप्लोजिव डेथ हो गई, उसको हमने कहा सुपरनोवा, उसको हमने क्या कहा सुपरनोवा। और ये सुपरनोवा बाद में क्या बनता है, ये सुपरनोवा एक्सप्लोजन हो गया, अब ये छोटा यहाँ पे नेब्यूला बनेगा, ओके। और ये नेब्यूला बाद में कन्वर्ट होगा आइदर न्यूट्रॉन स्टार में और ब्लैक होल में। तो स्टार की जो लाइफ स्टार्ट तो होती है एज ए स्टेलर नेब्यूला, लेकिन स्टार के लाइफ का एंड प्रोडक्ट तीन होते हैं, आइदर वाइट ड्वार्फ और न्यूट्रॉन स्टार और ब्लैक होल। दीज आर द थ्री एंड प्रोडक्ट्स ऑफ लाइफ साइकिल ऑफ अ स्टार। और इन बिटवीन ये सुपरनोवा आपको मिलेगा सिर्फ मैसिव स्टार में ही सुपरनोवा मिलेगा। क्लियर हो गया ये वाला पॉइंट, क्लियर हो गया। अब हम आगे जाने से पहले आपको फिर से एक बार ये सुपरनोवा वाला पॉइंट बताता हूं मैं, और कहां सुपरनोवा हो सकता है। सपोज ये वाइट ड्वार्फ है और ये यहाँ पे दूसरा एक स्टार है। दिस स्टार इज रोटेटिंग अराउंड वाइट ड्वार्फ एंड वाइट ड्वार्फ इज रोटेटिंग अराउंड दिस स्टार। अब ये स्टार है मैसिव, ये वाला स्टार कैसा है, मैसिव स्टार है, ठीक है, और ये वाइट ड्वार्फ छोटा है। तो ये वाइट ड्वार्फ क्या करेगा, इससे मास लेता रहेगा, लेता रहेगा, लेता रहेगा, लेता रहेगा, इतना ज्यादा लेगा। अब वाइट ड्वार्फ एंड प्रोडक्ट है, याद रखिए इसके अंदर कोर में न्यूक्लियर फ्यूजन नहीं हो रहा है, इसके अंदर कोर में न्यूक्लियर फ्यूजन नहीं हो रहा है, मतलब हीट नहीं है, मतलब एनर्जी नहीं है, मतलब आउटवर्ड प्रेशर नहीं है, सिर्फ ग्रेविटी है। और ऊपर से ये और मास ले रहा है, और मास ले रहा है, तो क्या होगा, देयर विल बी मोर एंड मोर एंड मोर एंड मोर ग्रेविटी, और इतनी ज्यादा ग्रेविटी हो जाएगी कि वाइट ड्वार्फ विल कोलैप्स। और जब वो कोलैप्स होगा अपने खुद की ग्रेविटी के अंदर, उसी को हम क्या कहेंगे, सुपरनोवा। तो मास बढ़ने के बाद ही सुपरनोवा हुआ ना, मास बढ़ने के बाद ही क्या हुआ, सुपरनोवा हुआ। हेलो आदित्य राज, हाउज यू आदित्य, हाउज यू आदित्य, ओके रिद्धि, सब रिपीट होगा, डोंट वरी अबाउट दैट। राधिका मोरे, अभी आपको बस इतना याद रखना है कि स्टार की लाइफ स्टार्ट होती है, स्टार की जो लाइफ है वो स्टार्ट होती है स्टेलर नेबुला से, और स्टार के लाइफ के तीन एंड प्रोडक्ट है वाइट ड्वार्फ, न्यूट्रॉन स्टार और ब्लैक होल। बस इतना याद रखो अभी के लिए, इनके मीनिंग आपको धीरे धीरे पता चल जाएंगे, आप रेगुलरली मेरा क्लास करते हो, धीरे धीरे आपको इनके मीनिंग पता चल जाएंगे। तो देखिए वाइट ड्वार्फ का जब मास बढ़ा तब सुपरनोवा हुआ, और ये सुपरनोवा के बाद में क्या बनेगा, नेबुला और क्लाउड ऑफ गैस, और बाद में ये नेबुला या इधर न्यूट्रॉन स्टार बनेगा या ब्लैक होल बनेगा, ओके। सर आई एम इन फर्स्ट ईयर, हाउ शुड आई स्टार्ट आंसर राइटिंग, तनिषा गुप्ता, उसके लिए आप क्या करो, मेरे अनअकैडमी प्रोफाइल पे जाइए, मैं यहाँ पे आपको मेरी अनअकैडमी प्रोफाइल की लिंक शो कर रहा हूँ, और एक मिनट गाइस, जस्ट गिव मी अ मिनट। जितने नए स्टूडेंट है ना उनके लिए एक इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसको सब्सक्राइब करो, ये मेरी अनअकैडमी की प्रोफाइल है, तनिषा गुप्ता, ओपन दिस प्रोफाइल ऑफ माइन ऑन अनअकैडमी लर्निंग ऐप, फ्री में आप कर सकती हो। अगर आप फर्स्ट टाइम अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करोगी तो डाउनलोड करने के बाद वो आपको एक कोड पूछते हैं अनलॉक, फ्री प्लान अनलॉक करने के लिए, मतलब फ्री है, बस कोड एंटर करना पड़ता है, तो आपको SQVS कोड एंटर करना है। ये एंटर करने के बाद आप ऐप के प्लेटफॉर्म पे जाओगी, वहां जाने के बाद ये मेरी अनअकैडमी की प्रोफाइल है @SachinKadam1, ये प्रोफाइल ओपन करनी है। इस प्रोफाइल में एक मैसेज का टैब होता है, उसमें आप मैसेज करो मुझे, मैं आपको पूरा प्रॉपर तरीके से गाइडलाइन दूंगा, मेरा व्हाट्सएप नंबर शेयर करके या टेलीग्राम नंबर शेयर करके, कि किस तरह से आपको फर्स्ट ईयर से प्रिपरेशन करनी है। अभी मैं लेक्चर में हूँ तो मुझे लेक्चर के टॉपिक पढ़ना जरूरी है या पढ़ाना जरूरी है। तो गाइज मुझे एक बात बताओ, सभी को क्लियर हुआ सुपरनोवा, मैसिव स्टार, ब्लैक होल, मतलब ये सुपरनोवा वाला टॉपिक सभी को समझ में आ गया, सभी को सुपरनोवा वाला टॉपिक समझ में आ गया, अगर यस तो वी विल गो अहेड। अब नेक्स्ट जो हमें पढ़ना है, ये चीजें आपको एक बार पढ़नी पड़ेगी तभी आप और अच्छे से समझ पाओगे। नेक्स्ट हमें पढ़ना है हरिकेन। तो हरिकेन्स के केस में मैं अभी, आज हम डिटेल में नहीं जाएंगे, मैं बस इतना बताना चाहता हूँ, हरिकेन इज अ टाइप ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन। ट्रॉपिकल साइक्लोन को ही हम हरिकेन कहते हैं। अगर साइक्लोन इंडियन ओशियन में आता है ट्रॉपिकल साइक्लोन, तो आप उसे कहते हो साइक्लोन। अगर ट्रॉपिकल साइक्लोन ईस्ट वेस्टर्न पैसिफिक में आता है, दैट इज नियर जापान और ऑस्ट्रेलिया, तो आप उसे कहते हो टाइफून। एंड इफ ट्रॉपिकल साइक्लोन इज हैपनिंग इन द वेस्टर्न अटलांटिक और ईस्टर्न पैसिफिक, दैट इज ऑन द ईस्ट एंड वेस्ट कोस्ट ऑफ द अमेरिका, तो उसे आप कहते हो हरिकेन। तो हरिकेन, टाइफून, साइक्लोन, दीज आर ऑल ट्रॉपिकल साइक्लोन्स, दीज आर ऑल ट्रॉपिकल
साइक्लोन देख लीजिए, इवन ऑस्ट्रेलिया में जो ट्रॉपिकल साइक्लोन आते हैं उनको हम विलीविलीज कहते हैं, ये आपने एनसीईआरटी में पढ़ा हुआ है। अगर जापान में ट्रॉपिकल साइक्लोन आते हैं तो उसे आप टाइफून कहते हो, मतलब जापान फिलीपाइंस यहाँ पे अगर आते हैं तो। देन अगर अमेरिका में आते हैं तो उसे आप हरिकेन्स कहते हो, हरिकेन्स कहते हो अमेरिका में। और अगर इंडिया अफ्रीका इन जगह पे आते हैं तो उनको आप साइक्लोन्स कहते हो। तो दीज आर ऑल एग्जाम्पल्स ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन्स ओनली। अब हरिकेन क्या होता है दैट विल बी एक्सप्लेन टू यू इन डिटेल टुमारो, कल के लेक्चर में हम एकदम डिटेल में इसको एक्सप्लेन करेंगे। आप अगर पॉसिबल होता है तो एक बार कल हरिकेन पढ़ के आइएगा। ओके, तो यहाँ तक हमने 22 नवंबर तक के कंप्लीट किए हैं। हरिकेन वाला टॉपिक हम कल डिस्कस करेंगे मॉर्निंग के 11 AM के क्लास में। सो दैट्स इट फॉर द टुडे गाइस। जो नए स्टूडेंट है खुशी सेलुकर क्या रिपीट करना है आपको? अच्छा हाँ राधिका, आपको वो ट्री रिंग वाला बताना था ना। राधिका, राधिका यू आर देयर? आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू द ट्री रिंग। देखिए राधिका क्या होता है ना, जब सीड ग्रो होती है, जब सीड ग्रो होती है, रमनदीप IGMDB डिफेंस टेक्नोलॉजी चल रहा है, हम सबमरीन पढ़ रहे हैं। जब प्लांट सबसे पहले ग्रो होता है ना तो उसके स्टेम के अंदर, स्टेम को अगर आप देखोगे तो ऐसा स्टेम होता है, तो एक पहला राउंड हुआ और धीरे धीरे देखिए जैसे जैसे ग्रोथ बढ़ती है ना ट्री की, तो उसके स्टेम की गर्थ बढ़ती है, उसके स्टेम की विड्थ बढ़ती है। क्यों बढ़ती है विड्थ? पहले साल में उसके स्टेम की विड्थ बस इतनी होगी, ये जो पहली रिंग दिख रही है ना बस इतनी विड्थ होगी। दूसरे साल में उसकी विड्थ बढ़ गई, इतनी हो गई। तो ये विजिबल होती है ट्री रिंग्स। आपके घर पे अगर कोई गुड़ होगा ना, उस गुड़ को ऑब्जर्व करो आप, उसमें आपको इस तरह के ट्री रिंग्स दिख जाएंगे। ओके सीनू, एक बार सीनू ना मुझे आप व्हाट्सएप पे मैसेज भेजो एग्जैक्ट आपको क्या एक्सप्लेन करना है, ठीक है? फिर तीसरे ईयर में ये तीसरी रिंग आ जाएगी। ओके, हर एक रिंग का ना कलर थोड़ा थोड़ा अलग होता है, तो हर एक रिंग एक ईयर को रिप्रेजेंट करती है। तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, तो इसमें टोटल 19 रिंग्स है, इसमें टोटल 19 रिंग्स है। तो हम कहते हैं कि इस ट्री का जो एज है वो 19 ईयर्स है। अगर इसमें 1000 रिंग्स होगी तो हम कहेंगे कि उस ट्री का एज 1000 ईयर्स का है। ओके हाँ, एक ही प्लांट ऐसी है। उसके बाद अब देखिए ये जो ट्री रिंग है, इन इस ट्री रिंग की विड्थ देखिए आप कम है और इस ट्री रिंग की विड्थ ज्यादा है। इसका मतलब क्या है कि इसकी विड्थ ज्यादा क्यों थी? क्योंकि इस ईयर में क्या हुआ था, ट्री को इनफ न्यूट्रिएंट्स मिले थे, इनफ वाटर मिला था। सौरभ पाटिल 9:30 का क्लास, यूपीएससी सीएससी नाम का ग्रुप है। यस यस राधिका मोरे, हर एक वुडी प्लांट में या वुडी ट्री में आपको ट्री रिंग्स मिलेगी। वुडी होना चाहिए, हुआ हर्बेशियस या श्रब नहीं। यूपीएससी सीएससी नाम का प्लेटफॉर्म है सौरभ, आपको मेरे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, आपको लिंक मिल जाएगी। आपने नहीं किया क्या टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब, सौरभ पाटिल? ठीक है, तो यहाँ पे न्यूट्रिएंट और वाटर ज्यादा मिले थे इसलिए यहाँ पे क्या है विड्थ ज्यादा है, और यहाँ पे विड्थ कम है, मतलब न्यूट्रिएंट और वाटर कम मिले थे। तो इसका मतलब है कि इस ईयर में गुड रेनफॉल हुआ था, वाटर अवेलेबिलिटी अच्छी थी और इस ईयर में ड्राउट था। इस तरह से हम गेस कर सकते हैं ट्री रिंग की हेल्प से क्लाइमेट को। तनिषा गुप्ता, ऑल योर प्रॉब्लम्स विल बी रिजॉल्व, जस्ट गेट इन टच विद मी थ्रू अनअकैडमी लर्निंग एप्स मैसेज टैब। ओके, तो सौरभ पाटिल उसमें मैं लिंक भेजता हूँ ना मेरे सारे क्लासेस की, वहां से आप सीधा आ सकते हो क्लास में। ठीक है, क्लियर क्लियर। सो ये ट्री रिंग वाला पॉइंट हुआ। तो गाइज बिफोर यू लीव दिस क्लास देर आर फ्यू थिंग्स दैट यू नीड टू रिमेंबर। यू शुड रिमेंबर दिस कोड SKUS बिकॉज दिस कोड विल हेल्प यू टू कार्तिक पाटिल सेकेंडरी ग्रोथ राइट। SKUS कोड आपको 10% डिस्काउंट देता है अनअकैडमी पे, अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे। कहीं पे भी अगर आपको कोड पूछा जाता है तो आपको ये कोड यूज करना है SKUS। ओके कोड, मैं इसे वायरल कोड ऑफ सक्सेस कहता हूँ क्योंकि ये कोड सक्सेस से स्टार्ट होता है, एंड भी सक्सेस से होता है, और बीच में कश्मीर वाली यूनिवर्सिटी में आप घूमने जा सकते हो। दूसरा पॉइंट याद रखना है, कार्तिक पाटिल, श्रद्धा खाटी, रोहन अग्रवाल, तनिषा गुप्ता, आप सब लोग, यू एवरी वन विल सब्सक्राइब टू दिस टेलीग्राम चैनल, क्योंकि अभी मैंने आपको जो पढ़ाया ना ये सारा आपको इस टेलीग्राम चैनल पे PDF फॉर्म में नोट्स मिल जाएगी, दैट टू फ्री ऑफ कॉस्ट। ओके, देन आप जब अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करोगे, डाउनलोड करने के बाद वो आपको एक कोड पूछते हैं फ्री प्लान अनलॉक करने के लिए, तो आपको कोड यूज करना है SKUS।
और अनअकैडमी लर्निंग ऐप जैसे ही ओपन होता है आपको ये वाली जो प्रोफाइल है मेरी https://anacademy.com/@sachinkadam1 इस प्रोफाइल को फॉलो करना है और आप लोग मुझे अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे शार्प ATM को एवरीडे ज्वाइन करोगे फॉर अ लाइव टेस्ट। ओके, ये फ्री लाइव टेस्ट होती है ऐप पे और आज आप 4 PM को, आज इवनिंग में 4 PM को आप मुझे ज्वाइन करोगे फॉर अ मॉक टेस्ट। ये मॉक टेस्ट भी मैं अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे ले रहा हूँ। ये दोनों टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये दोनों टेस्ट प्रीलिम्स 2021 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही क्रूशियल है, तो आप इन दोनों टेस्ट को फ्री में अटेंड करोगे। लेकिन कहाँ पे? अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे। ऐप पे जहां जहां आपको कोड पूछा जाएगा आप SKUS कोड यूज करोगे। अगर आपको इन टेस्ट की लिंक चाहिए, तनिषा गुप्ता, आई विल शेयर दैट ऑन अनअकैडमी लर्निंग ऐप। और गाइज, कैन यू हेल्प तनिषा गुप्ता टू गेट इन टच विद मी? मेरा व्हाट्सएप नंबर शेयर कर दीजिए तनिषा को। तो SKUS कोड आपको ऐप पे यूज करना है हर जगह पे। और इन सारे क्लासेस की लिंक मैं इस टेलीग्राम चैनल पे क्या करता हूँ, अपलोड करता हूँ। तो आपको इस टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा ताकि आपको सारे मेरी क्लासेस की नोटिफिकेशन और लिंक मिल जाए और आप डायरेक्ट क्लास में एंटर कर सकते हो। So that's it for the day, guys. We are meeting again today at 4 PM on Unacademy Learning app. Ayushi Kataria, aap bhi mujhe aaj, Ayushi Kataria, you are joining me today at sharp 4 PM on Unacademy Learning app for a mock test, okay? And jab aap a mock test dene aaogi, to while entering into the class, you should use this code, SKU. Note it down. Please note it down, this code. तनिषा गुप्ता, प्लीज चेक आउट दी कमेंट ऑफ अंजलि बिबाना। प्लीज चेक आउट दी कमेंट ऑफ अंजलि बिबान। सो दैट्स इट फ्रॉम माय साइड गाइस। थैंक यू वेरी मच। बाय बाय, टेक केयर। वी आर मीटिंग टुडे एट 4 PM। टिल दैट टाइम बाय, टेक केयर, स्टडी।